हेलो दोस्तों, जो मैं ये कागज़ काट रहा हूँ ये मैं आपको बता रहा हूँ ये क्या काम आएंगे। तो ये दोनों कॉयलों के बीच में मैं लगा रहा हूँ, स्टार्टिंग और रनिंग के बीच में। तो ये काम करते हैं कि ये दोनों कॉयलें आपस में गरमा के और ये फाल्ट नहीं हो। तो इसमें लगाने से ये फ़ायदा है कि गरमाने के बाद में ये जो सेपरेटर लगा रहा हूँ ये फाल्ट नहीं होती है मोटर इससे। ये दोनों कॉयल विड़ जाती हैं तो फिर ये मोटर काम नहीं करती है। इसमें ताकत भी कम हो जाती है और ये काम ही नहीं करती है मोटर। तो इस कारण से मैं ये कागज़ लगा रहा हूँ। तो इनको मैंने चारों को लगा दिए, देखो ये स्टार्टिंग और रनिंग का दोनों के बीच में लगा